نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم

आपकी दीनी खदम और इश्क रसूल सरकारी आला हजरत को दुनिया जानती है अपने भी जानते हैं बेगाने भी जानते हैं अपने जानते हैं वो उनके जानने का अंदाज और है जो बेगाने जानते हैं जानते हैं उनके जानने का अंदाज और है क्योंकि सरकारी आला हजरत ने अपनी सारी ज़िंदगी में ऐसा दर्श दिया है कि दूर दूर तक मासी करीब में आला हजरत जैसी शख्सियत जिनको अल्लाह ने मजद्द आजमे आलम बनाया मुजद आजमे दीन मिल्लत बनाया इश्क रसूल का पैकर बनाया फजलता फरमाया कि जैसा किसी और को नहीं मिला मेरे सरकार आला हजरत पैदाइशी अल्लाह की बनी और ऐसे बनी कि अल्लाह के ऊपर आपकी वलायत का डंका सारी दुनिया में बज रहा है क्योंकि आला हजरत ऐसे घराने में पैदा हुए जिनका घराना इल्म दीन की रोशनी से मुनवर था जिनके वालदी हजरत मौलाना नती खान अहमद बरेली शरीफ की सरजमीन पर अपने इल्म फजल का दरिया बहा रहे थे उनके घर में चांद सा बच्चा जब पैदा हुआ तो पूरे मोहल्ला सौदा ग्राम में पूरे बरेली शरीफ में एक जश्न का समा था आला हजरत पैदाइशी जहीन थे पैदायशी जहन वत तबारक मतला ने आपको ऐसा आकाश फरमाया था कि बचपन ही से आप अपने चलने के अंदाज से बैठने के अंदाज से खाने पीने के अंदाज से लोगों को यह बता रहे थे कि दुनिया वालों देखो अल्लाह ने आला हजरत इमाम अहमद रजा फाजिल बरे को, को वो समझ अता फरमाया है वो दिल अता फरमाया है वो जहन अता फरमाया है वो दिमाग अता फरमाया है कि हमा शुमा बच्चों को अता नहीं हुआ करता है आला हजरत ने चार साल चार महीने चार दिन की उम्र में जब बिस्मिल्ला खानी फरमाई तो अवा होकर अपने ही घर में आपके घर में आपने खुद इल्म दीन हासिल किया कहीं किसी और उस्ताद के पास जाकर इल्म दीन हासिल नहीं किया आजकल लोगों में मशहूर है कि अशरफ अली थानवी और इमाम अहमद रजा एक मदरसे में पढ़ते थे और आपस में कुछ तनाव हुआ कुछ तनाजा हुआ, तो उस सिलसिले में इन दोनों लोगों में अलग अलग फिरके बन गए इन्होंने अपना बरेलवी फिर बना लिया उन्होंने अपना देवबंदी फिरका बना लिया भी फिर बना लिया ऐसा कुछ नहीं है किताबों से साबित है कि आला हजरत अपने घर के अलावा किसी मदरसे में तालीम हासिल करने गए ही नहीं तो जब आला हजरत किसी दूसरे मदरसे में तालीम हासिल करने नहीं गए तो फिर आला हजरत का

अरबी में आपने शरा फरमाई है अब आठ साल की उम्र में आपने बेहतरीन इसलाई है तेरह साल की उम्र में आपको सनद, सनदे आपके वालिद माजिद से आता हुई है और वक्त आला हजरत की वो गिराम है आला हजरत फिर और उम्र बढ़ती जा रही है आला हजरत इल्म फजल का शोहरा होता जा रहा है आला हजरत पूरी दुनिया में छाते चले जा रहे हैं बल्कि यहाँ तक हुआ कि आला हजरत ने एक सौ पाँच मरूम फनून पर आपने हज़ारों से ज्यादा किताबें नमाएं निपटा ली है उन्हीं किताबों में आला हजरत की एक करामत जिसका नाम अब्दुलतुल मकिया है जो मक्के की सरजमीन पर आला हजरत ने इल्म गैब में आपने ऐसे दहाई पेश किया है एक किताब निपटा ली है वो भी हालात के हालत में कि दुनिया देख कर दंग रह जाती है जब दुनिया अब्दुलतुल मकिया देखती है तो कहने पर मजबूर हो जाती है कि आला हजरत के

मतलब कलम तो मेरी चलती थी और इसलाह और तय सरकारी गौसे आजम की हो रही थी एक तरफ सरकारी गौसे आजम थे एक तरफ सरकारी थे, तरफ थे, तरफ थे। ये दोनों हजरा मुद्दत में आठ घंटे की मुद्दत में आपने दौलतुलम किया लिख करके दुनिया को बता दिया ये दुनिया वालों देखो मेरे सरकार की अजमत क्या है मेरे सरकार के इंफात क्या है और जब कहने पर आए तो आला हजरत ने कहा सरवर कहूँ मालिक को मौला कहूँ तुझे बाब खलील का बोले सेवा कहूँ या रसूल अल्लाह अलैहि वसल्लम आप जैसा दुनिया में कोई ना आया है ना आ सकता है इसीलिए आला हजरत तो ने फरमाया सबसे आला वाला हमारा नबी सबसे बाला वाला हमारा नबी सब चमक वाले उजलों में चमका किए अंधे शीशों में चमका हमारा नबी और क्या खबर कितने तारे झिले चुके पर ना डूबे न डूबा हमारा नबी खल्क़ से औलिया और रसूलों से आला हमारा नबी हमजतों को रज़ा दीजे भी है बेकसों का सहारा हमारा नबी आला हजरत जहाँ पर एक अजीम आलिम दिन थे फ़कीह थे मुजद थे मुफ्ती थे मुदब्बिर थे वहीं पर आप जो है एक बहुत बड़े आशद रसूल थे नाइब रसूल थे आला हजरत को तो आशद रसूल कहलाने का हक था नाइल रसूल कहलाने का हक़ हाँ था आपकी जात से बेशुमार करामतों का भी जोर हुआ है अब एक करामत आप हजरात के सामने पेश कर रहा हूँ आला हजरत सफर हज पे जा रहे हैं अल्लाह अवा आपकी वालदा माजदा भी साथ में है उस वक्त प्लेन की सवारी नहीं थी उड़ने वाली सवारी नहीं थी समंदर में चलने वाली सवारी थी जहाज के ऊपर आप सवार जा रहे थे पानी वाले जहाज से आपकी वादा भी आपके साथ में थी और जब वो सफ़र करते करते कश्ती जब बीच समंदर में पहुँचती है तो वहाँ तूफान उठ जाता है और तूफान इस तरह का अवादर कि लोगों में कोहराम मच जाता है यहाँ तक कि वो कश्ती का ना जिसने कह दिया कि आए लोगों अब कश्ती का भंवर से निकलना मुश्किल है ये भंवर से कश्ती अब निकल नहीं सकती है लिहाजा अब तुम लोग जो उस खुदा को याद करो पर दिगार को याद करो अपने रब को याद करो अब नामुमकिन है इससे निकलना अब तोबा व इस्तार कर लो लोगों में कोहराम मच गया पूरी कश्ती में एक तूफान बपा हो गया लोग सोच रहे हैं अब क्या किया जाए कोई अल्लाह अल्लाह का नारा लगा रहा है कोई अल्लाह यामदत का नारा लगा रहा है कोई कुछ नारा लगा रहा है मगर आला हजरत हैं इमाम अहमद रजा आशिफ़ रसूल हैं कि अल्लाह के ऊपर इश्त रसूल में मस्त बैठे हुए कश्ती में आराम से सुकून से खामोशी से बैठे हुए हैं आपकी वालदा मोहतरमाशा सुनवाती बेटा अहमद रजा कश्ती में पहराम मचा है और तुम खामोशी से बैठे हुए हो तुम कुछ बोल ही नहीं रहे हो तुम कुछ कर ही नहीं रहे हो अरे अल्लाह को पुकारो रसूल्लाह तो को पुकारो मेरे मेरे सरकार हजरत ने आदि दिया अरे वालदा मुहतरमा ये कश्ती डूब नहीं सकती है कहा कैसे मल्लाह ने ना खुदा ने कश्ती के कैप्टन ने कश्ती चलाने वाले ने कर दिया है जब कश्ती से निकल नहीं सकती है कश्ती तूफान से निकल नहीं सकती है तुम कहते हो कश्ती डूब नहीं सकती है आला हजरत हाँ हाँ मेरी वालदा पुदा की कश्ती डूब नहीं सकती है क्योंकि मेरे

सलामत के साथ वो तूफान खत्म हो गया और फिर वो कश्ती जाकर के अपने साहिल में लग जाती है आला हजरत की ये करामत है कि आला हजरत ने कह दिया अपनी जुबान से कश्ती डूब नहीं सकती है तो कश्ती डूबी नहीं बल्कि आला हजरत जितने भी उस पर सवार थे सब पहुंचे मदीना मुनवर हाजिरी दिया हज खाने काबा किया फिर वापस भी आए तो यह आला हजरत की बहुत बड़ी करामत है और ऐसे ऐसे बहुत सारे करामतों का जहूर आला हजरत की मकदस जात पाक से हुआ और आला हजरत की सबसे बड़ी करामत ये है कि उस वक्त से आप दुनिया में तशरीफ लाए और दुनिया से रुखसत हो गए दुनिया हाँ, आपका नाम आज तक ले रही है और सुबह कयामत तक सुबह कयामत तक आला हजरत का नाम चलता रहेगा उनका सिक्का खनकता रहेगा उनका परचम बुलंद होता रहेगा उनके नाम को न ना कोई मिटा सकता है न मिटा सकेगा जिसकी जिसकी अजमत को अल्लाह ने बढ़ा दिया है बुलंद कर दिया है उसकी परचम को उसकी अजमत को कोई घटा नहीं सकता है ममाम